से अपना राउंड लेगा उड़ने के लिए। देखिए इधर चारों तरफ जल ही जल है, जल में ही सारे अड्डा बने हुए हैं। यहीं पर ट्रेन आती है, एरोप्लेन आती है, रुकती है। आप इसको पूरा वीडियो देखिए, फिर आपको समझ में आएगा। ये जो लाइनें आपको दिखाई दे रही हैं, इसी से रोटेशन इसका होता है, यहीं से रोटेट होता है। और देखिए इधर कमेंट करके बताइए कैसे लग रहा है आपको, मतलब अच्छा है या नहीं, प्लीज़ एक बार कमेंट ज़रूर करिएगा। चारों तरफ देखिए जल ही जल दिखाई दे रहा है। पूरा रोटेट हो चुका है। ये फिर जो है शायद रूट से ही फिर दोनों वापस लगा हुआ, तो जल देखिए कितना अच्छे से दिखाई दे रहा है। प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर करिएगा कि वीडियो कैसा लगा है।